Hi guys, good evening everyone. Welcome to this session wherein I will be sharing with you a list of the sources that you can prepare along with your preparation of government exam. So, jab bhi hum government exams ki taiyari karte hain, normally the major problem that arises, especially at the time of interview, is gap year. Right? Engineers ke saath major problem hai, UPSC students ke saath major problem hai. RBI students के साथ भी now it is becoming a major issue कि भाई gap year है तो how to justify that in the interview. So when you go in for the interviewer often asks you why this gap year, what have you been doing, खाली exam की तैयारी कर रहे हो, why not additional courses, why not work somewhere else simultaneously, and the list goes on, and that often results in a very negative viewpoint about the student. तो उसको target करने का जो best method है, दो तरीके हैं उसको टारगेट करने के या उससे डील करने के. नंबर वन इज यू वर्क साइमल्टेनियसली. नाउडेज विद वर्क फ्रॉम होम देर आर इमेंस अपॉर्चुनिटीज, बट देन व्हेन यू आर वर्किंग देन बैलेंसिंग बिटवीन वर्क एंड योर प्रिपरेशन ऑफन बिकम्स डिफिकल्ट. वो एक प्रॉब्लम हो जाता है. देयरफॉर नॉट लॉट ऑफ स्टूडेंट्स डोंट वांट टू वर्क, दे हैव द फाइनेंशियल बैकिंग, द पेरेंट्स आर फोर्सिंग देम एट टाइम्स और यू नो मोटिवेटिंग देम एंड गाइडिंग देम कि आप पढ़ाई करो, काम तो पूरी जिंदगी करना ही है. Focus on your studies at the time. So for those students who don't want to work simultaneously while preparing, or who have worked in the past and now want to just study, just want to prepare for the examination, but at the same time they feel ki yaar 2 saal 3 saal nikal diye exam ki taiyari karne mein, nahi hua selection, fir kya karenge. That is one of the major psychological issues which results in anxiety. So one of the major solution is additional courses. These add-on courses help you a lot because kahin na kahin ye add-on courses aapke CV ko build up karte hain, number one. Secondly, they result or they give you additional knowledge which is always helpful, especially government exams ki taiyari kar rahe ho, especially UPSC and RBI jaise prestigious examinations. And it also somewhere or the other helps you in the interview. They tend to look at you more positively. They tend to have a more positive view about you. They tend to average out on your marks faster. कि यार 50 का इंटरव्यू है या 250 का इंटरव्यू है तो 70% दे देते हैं, even if the student's interview does not go well, because he has been doing all these things, he is a sincere student. That is how the psychology of the interviewer often works at times. Okay. Having understood the importance of sources, now let us come to the actual sources that you can use in order to cover certain simultaneous courses. जब भी आप या तो आरबी की तैयारी कर रहे हो, सेबी की तैयारी कर रहे हो, नबार्ड की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, इवन देन दीज कोर्सेज विल हेल्प यू टू सर्टेन एक्सटेंट. द फर्स्ट वन इज इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ बैंकिंग एंड फाइनेंस, IIBF. मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, आई विल बी शेयरिंग विद यू. ये मैंने खोला हुआ है IIBF की वेबसाइट, यहाँ से मैं बता देता हूँ. इनमें दो चीज़ें होती हैं, देर आर courses, certification courses, and then there are diplomas. यहाँ पे आपको दिखेंगे diploma courses, blended courses, certificates. Certificates RTM, remote proctored mode के थ्रू होते हैं. तो सबके अलग अलग छोटे छोटे फीचर्स हैं. यू कैन हैव अ लुक एट diploma courses and certificates. These are the shortest, these are the cheapest, and IIBF courses specifically help you a lot when you're preparing for banking examinations, RBI, SEBI, NABARD जैसे regulatory examinations, and any other banking examination. SBI की तैयारी कर रहे हो, वहाँ पर भी it is going to help you in a way or the other. Okay, so the first website that we have for courses and a good very reliable source is Indian Institute of Banking and Finance. Second पे आते हैं, the second one that we have is NISM. NISM, National Institute of Securities Markets. Let me write it here. This is by NSE, SEBI, और बहुत ही अच्छा एक प्लेटफॉर्म है वे यू कैन लर्न अबाउट सिक्योरिटीज मार्केट्स. यहाँ पर क्या क्या है, हेयर यू कैन सी ऑल दीज सर्टिफिकेशंस. यू कैन टेक सर्टिफिकेशंस इन डेरिवेटिव्स, ट्रांसफर एजेंट्स, कंप्लायंस, म्यूचुअल फंड, मर्चेंट बैंकिंग, इन्वेस्टमेंट एडवाइजर, बेसिक्स ऑफ सिक्योरिटीज मार्केट. दिस इज़ वेरी हेल्पफुल फॉर सेबी एंड आरबीआई. इंटरनल ऑडिटर्स, फाइनेंशियल एजुकेशन. देखो कितने अच्छे अच्छे छोटे छोटे कोर्स हैं. दीज आर वेरी चीप कोर्सेज. As you can see, mutual fund का एक कोर्स है 1770 रुपए का, लेवल टू. सो यू कैन डू मल्टीपल कोर्सेज, 5-6 कोर्स भी कर लोगे एक साल में, दैट विल हेल्प यू अ लॉट इन योर इंटरव्यू. नॉलेज तो बढ़ेगी ही साथ में,
आपका इम्प्रेशन भी बहुत अच्छा पड़ेगा एग्जामिनर पे. आई हैव डन सम ऑफ दीज डेरिवेटिव कोर्सेज एंड दे आर एक्चुअली वेरी डिफिकल्ट, काफ़ी डिफिकल्ट हैं, काफ़ी टाइम लगा मुझे इनको समझने में, बहुत टेक्निकल हैं. तो बहुत अच्छे कोर्सेज हैं, यू कैन गो फॉर दीज, ओके, एंड दे आर नॉट वेरी डिफिकल्ट ऑल्सो, दे आर वेरी चीप. थर्ड इज बीएससी वेरसिटी. बीएससी बीटीआई वेबसाइट का नाम है, आप इसको लिख सकते हो बीएससी बीटीआई. दिस इज बाय बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज. यहां पर भी आप जाओगे तो यू विल सी सर्टिफिकेशन कोर्सेज ऑनलाइन वर्सिटी bscvarsity.com के अंदर यू विल सी दी सर्टिफिकेशन कोर्सेज, कोर्सेज ऑन पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, बॉन्ड्स, इंट्रोडक्शन टू फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस, वेल्थ विद म्यूचुअल फंड, लो रिस्क इन्वेस्टमेंट्स विद पोस्ट ऑफिस, ये सारे छोटे छोटे कोर्सेज हैं. KYC, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एंड KYC, तो ऐसा टर्म आप इंटरव्यू से पहले डैफ में लिखोगे, ऑफकोर्स द एग्जामिनर इज गोइंग टू बी यू नो इंसेंटिवाइज एंड ही विल बी लाइक ओके ये पूछते हैं व्हाट हैज ही डन, और अगर आपने अच्छे से पढ़ा है यू विल बी एबल टू इम्प्रेस द एग्जामिनर मच मोर देन योर कॉम्पिटेटर. तो बीएससी बीटीआई यहाँ पे भी कोर्सेज देख सकते हो, नॉट वेरी एक्सपेंसिव कोर्सेज, अच्छे सस्ते कोर्सेज आपको मिल जाएंगे. नेक्स्ट पे आते हैं, दिस इज आवर फोर्थ सोर्स दैट कैन बी यूज फॉर कोर्सेज, मूडीज एनालिटिक्स. थोड़ा सा एक्सपेंसिव है बिकॉज इट इज इंटरनेशनल. यहाँ पे आप सर्टिफिकेशन सेक्शन में आओगे ना तो यहाँ पे आपको बहुत डिफरेंट काइंड सर्टिफिकेशन मिलेंगे. आई हैव ओपन सर्टिफिकेशन इन द फील्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट बैंकिंग. तो यहाँ पे देखो वर्चुअल क्लासरूम्स के सारे सर्टिफिकेशन खुले हुए हैं, सेल्फ पेस्ड सर्टिफिकेशन इन सेल्स, कॉरपोरेट क्रेडिट रेटिंग एनालिसिस, एडवांस्ड हाई यील्ड बॉन्ड कॉवेनेंस. बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं, इंटरनेशनल लेवल के कोर्सेज हैं. सो आई रियली लाइक्ड द कोर्सेज दैट दे आर गिविंग आउट एंड दिस इज बाय द ऑफिशियल मूडीज एनालिटिक्स, moodysanalytics.com. इस वेबसाइट पे आपको यू विल फाइंड ऑल दी सर्टिफिकेशन कोर्सेज, वेरी वेरी हेल्पफुल स्पेसिफिकली फॉर स्टूडेंट्स प्रिपेयरिंग फॉर बैंकिंग एग्जाम्स या फिर रेगुलेटरी बॉडीज के जो एग्जाम्स हैं. और लास्ट हमारा जो है वो है कोर्स एरा, जो मैंने लास्ट ईयर भी बताया था स्टूडेंट्स को, और काफ़ी स्टूडेंट्स ने काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्सेज वहाँ किए. वन ऑफ द बिगेस्ट कोर्सेज इज दिस कोर्स ऑन बाई येल यूनिवर्सिटी ऑन फाइनेंशियल मार्केट्स, कम्प्लीटली फ्री. यू कैन जस्ट गूगल कोर्स एरा फ्री कोर्सेज, मैंने भी वही गूगल किया है. And you will see a lot of courses on different areas, introduction to statistics. If you're preparing for UPSC, management optional mein statistics is one of the major problems for students. It's an Achilles heel. So statistics yahan se padh loge, you will have a basic idea. It will be a good kickstarter for you. Okay. Negotiation, food and health, cryptography, brand management, introduction to user experience, emotions in time of uncertainty and stress. इस पे यू कैन डू दिस कोर्स फॉर स्पेशली मैनेजमेंट, उसमें काफ़ी हेल्प करेगा ये आपको. ओके, सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ कोर्सेज, बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं, बहुत मज़ा आएगा आपको करने में. आई एम वेरी वेरी सर्टन दैट यू विल यूज़ दिस कोर्सेज एंड यू शुड बी यूजिंग दिस कोर्सेज. सो लेट मी राइट द लास्ट वन विच इज़ कोर्सेरा फ्री कोर्सेज. इन केस यू डोंट वॉन्ट टू पे, इफ यू आर फाइन विद पेइंग देन यू कैन फाइंड सम एडवांस लेवल कोर्सेज ऑन कोर्सेरा एज वेल. काफ़ी अच्छी क्वालिटी के कोर्सेज यहाँ अवेलेबल होते हैं. ओके, सो दीज वर द 5 कोर्सेज. आई वॉन्टेड टू मेक अ शॉर्ट वीडियो, बहुत ही क्रिस्प है बट बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है. बहुत अच्छे अच्छे सोर्सेज मैंने आपको बताए हैं एंड आई एम वेरी सर्टन दैट ऑल द स्टूडेंट्स आउट देयर आर गोइंग टू बी हेल्प्ड बाय दीज कोर्सेज. कुछ ना कुछ कोर्स करके जाना एग्जाम से पहले, अपने इंटरव्यू से पहले. इट विल सर्टनली एड ऑन टू योर इंटरव्यू एक्सपीरियंस एंड इट विल गिव यू सम एडिशनल मार्क्स एंड एज ओवर द कॉम्पिटिटर दैट यू हैव आउट देयर. ओके, All the best guys, take care, bye-bye.